आज हम लोग स्कूल टाइम में की जाने वाली कुछ खतरनाक वोल्केनो रिएक्शंस को ट्राई करने वाले हैं, जिसमें सबसे पहली रिएक्शन तुम सभी ने ट्राई की होगी, जिसे बनाने के लिए पानी के अंदर कोई भी फूड कलर और बस इनो को मिक्स करना है और बस रेडी हमारी वोल्केनो रिएक्शन। सेकंड आइडिया थोड़ा खतरनाक है। इसके लिए हम लोगों को हाइड्रोजन पेरोक्साइड और विम जेल का एक सॉल्यूशन तैयार करना है और दूसरे बीकर के अंदर पोटेशियम परमैंगनेट और पानी का एक सॉल्यूशन तैयार करके इन्हें जैसे ही एक साथ मिलाते हैं तो रेडी है एलिफेंट टूथपेस्ट रिएक्शन। अब थर्ड रिएक्शन काफी ज्यादा खतरनाक है और मेरी फेवरेट भी, जिसके अंदर पोटेशियम परमैंगनेट को इस ज्वालामुखी के अंदर डालना है और बस ग्लिसरीन की कुछ एक ड्रॉप इसके ऊपर डालते ही रेडी है हमारा वोल्केनो। ये सच में खतरनाक था।